तो आज हम देखने वाले पाइपिंग कमोडिटीज के बारे में। इन द पाइपिंग हाउ मच पाइपिंग कमोडिटीज आर इन द पाइपिंग। सो इन द पाइपिंग द फर्स्ट इज द पाइप कमोडिटी। इन पाइप कमोडिटी दे आर मेनली थ्री टाइप्स, सीमलेस, इलेक्ट्रिकल फ्यूजन वेल्डिंग और इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस वेल्डिंग। अकॉर्डिंग टू द पाइप मैन्युफैक्चरिंग दिस आर द थ्री टाइप्स ऑफ द पाइप्स, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस वेल्डिंग, इलेक्ट्रिकल फ्यूजन वेल्डिंग एंड सीमलेस वेल्डिंग। After that, we are going into the fitting. In the fitting, there are first fitting is the elbow, or in the elbow, there are two types of elbow. Mainly, there are three types, short radius, long radius, and extra long radius. So, in the elbow, there are three types, short radius, long radius, and extra long radius. The elbow is the one fitting. After that, second fitting is the reducer. In the reducer, there are mainly two types. One is the concentric reducer, another one is the eccentric reducer. These are whole are the piping commodities. I am only saying these are the piping commodities and these are the some types. आने वाले कुछ वीडियो में हम लोग इन पाइपिंग कमोडिटीज के स्टैंडर्ड्स, ये पाइपिंग कमोडिटीज कहाँ पर फिट होती है, उनके ब्रांचिंग कनेक्शन कैसे होते हैं और कैसे पाइप टू पाइप फिटिंग किया जाते हैं, इन सारे कमोडिटीज की वो देखने वाले हैं। सो दिस इज द फर्स्ट वीडियो। After that, there one is a cap. The cap is socket welded, threaded and beveled. After that, there is a coupling. Coupling is a full coupling, half coupling, reducing coupling. There are three types in the coupling. After that, there are swages. The swages are there in two types. One is a concentric, another one is the eccentric. Okay. And then after that, there is a nipple. And after that, there is one stub end. The stub end is a long pattern and short pattern. Both pattern, short pattern, long pattern. After that, there is one union used in a piping commodities. After that, there one T, equal T, reducing T, and the lateral T. After that, there is ullet fittings, socolet, weldolet, threadolet, nipolet, plangolet, sweepolet, lateralet. They all are the ullet fitting are used in a piping for a branching purpose. After that, there is a flanges. Based on the type, socket welded flanges, weld neck flanges, threaded flanges, there is slip-on flanges, blind flanges and lap flanges. But these are the all types are based on the types, but based on the finish, based on the facing. So based on the facing, they are rise face, flat face, male, female, tongue and groove and ring type joint. So based on the facing, they all are the types of the flanges. So another one is the gasket. In the gasket there are non-metallic gasket, metallic gasket, and after that there are the bolt and nuts used in the piping, spacer and blanks for a figure eight. Then valves. The purpose of the valves is a regulating, isolating and direct the flow. And after that there is a special part. So special parts is a component which are not designed, manufactured according to the piping standards. So these all parts are going into the special parts. So these holes are piping commodities. These components are used in a piping for piping connectivities. So we can take from the one pipe. So हमने pipe से शुरू किया था और we can end in the special parts. So इसमें मैंने कहाँ पे भी standards और एक कहाँ पे use की जाती है piping commodities इसके बारे में नहीं बताया है क्योंकि this is the first video. So we can only introduce. तो मैं खाली इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ कि कौन से पाइपिंग कमोडिटीज हम लोग पाइपिंग में यूज करते हैं। तो इसके आने वाले वीडियो में मैं पाइपिंग में सीमलेस पाइप कैसे बनता है, इलेक्ट्रिकल फ्यूजन वेल्डिंग पाइप कैसे बनता है, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस वेल्डिंग पाइप कैसे बनता है, इसके स्टैंडर्ड कौन से है, देन एल्बो में शॉर्ट रेडियस एल्बो इज 1D एंड लॉन्ग रेडियस एल्बो इज 1.5D, एक्स्ट्रा लॉन्ग रेडियस इज 3D, तो कैसे बनता है, उसका डिजाइन कैसे होता है और उसके स्टैंडर्ड कौन से है, ये सब मैं आने वाली वीडियो में बताने वाला हूँ एक बार वन बाय वन करके। इसका डिजाइन कैसे रहता है और अकॉर्डिंग टू द स्टैंडर्ड वेयर वी कैन यूज द विच टाइप ऑफ एल्बो, सो ये सब सारी चीजें मैं आने वाली वीडियो में कवर करने वाला हूँ। रिड्यूसर में कॉन्सेंट्रिक रिड्यूसर कैसे होता है, इसेंट्रिक रिड्यूसर कैसे होता है, तो कॉन्सेंट्रिक रिड्यूसर कहाँ पे यूज होता है, उसका पर्पज क्या है, और इसेंट्रिक रिड्यूसर कहाँ पे यूज होता है, उसका पर्पज क्या है, तो कैप हम कहाँ पे यूज करते हैं। इन अ कपलिंग दे आर थ्री टाइप्स, फुल कपलिंग, हाफ कपलिंग एंड थर्ड वन इज अ रिड्यूसिंग कपलिंग। सो इन तीनों कपलिंग
हम कहाँ पे यूज करते हैं, इसके स्टैंडर्ड कौन से हैं और ये कौन से मेथड से बनते हैं और ये कहाँ तक यूज कर सकते हैं, कौन से साइज तक, ये सारे आने वाले वीडियोज में हम कवर करने वाले हैं। देन स्विजेस वेयर यू कैन, तो हम कहाँ पे स्विजेस का यूज करते हैं, उसके क्या क्या टाइप से, कॉन्सेंट्रिक इसेंट्रिक, सो निप्पल इज निप्पल कहाँ पे यूज करते हैं, स्मॉल पीस ऑफ पाइप। देन स्टब एंड कहाँ पे यूज करते हैं, लॉन्ग पैटर्न, शॉर्ट पैटर्न। देन यूनियन का यूज कहाँ पे होता है, यूनियन के बनाने का स्टैंडर्ड कौन सा है और उसका डिजाइन कैसे रहता है, उसका लेआउट ओरिएंटेशन कैसे होता है, वो सब सारी चीज़ें आने वाली वीडियो में भी कवर करने वाले हैं। सो टी, टी में इक्वल टी, रिड्यूसिंग टी, लैटिन टी, दे आर टाइप्स ऑफ ए टी, टी पर्पज इज फॉर द ब्रांचिंग। सो आने वाले वीडियो में हम लोग टी के बारे में जानने वाले हैं अकॉर्डिंग टू द कनेक्शन, बेवेलेंट, सॉकेट, थ्रेडेड। सो आने वाले वीडियो में हम इसके स्टैंडर्ड्स के बारे में कैसे बनाए जाते हैं उसके बारे में बात करेंगे। देन ओलेट फिटिंग, ओलेट फिटिंग इज सेल्फ रेन्फोर्समेंट फिटिंग यूज फॉर द ब्रांचिंग पर्पज। सो इसमें भी कुछ टाइप्स है जैसे सोकोलेट, वेल्डोलेट, थ्रेडोलेट, निकोलेट, फ्लैंजुलेट, स्वीकोलेट और लैटोलेट। तो ये सारे ओलेट फिटिंग्स का यूज कहाँ पे जाता है, इसके स्टैंडर्ड कौन से है, ये ओलेट फिटिंग कितने कैसे है और इनसे कनेक्शन कैसे लिया जाता है, ये सारी चीज़ें हम आने वाली वीडियो में कवर करेंगे। देन फ्लैंजेस, फ्लैंजेस आर यूज टू कनेक्टिंग बिटवीन द टू पाइप्स। तो देर आर सम टाइप्स ऑफ द फ्लैंजेस, तो फ्लैंजेस में एक सॉकेट वेल्डेड फ्लैंजेस, वेल्डिंग फ्लैंजेस, थ्रेडेड फ्लैंजेस, स्लिप ऑन फ्लैंजेस, लैप फ्लैंजेस, ब्लाइंड फ्लैंजेस। तो ये फ्लैंजेस का यूज कहाँ पे किया जाता है, कौन से स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग ये फ्लैंज बनता है, ये सारे चीज़ें हम आने वाले वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो अकॉर्डिंग टू द फेसेस, फेसेस ऑफ द फ्लैंजेस देर आर, वन इज राइस फ्लैंज, फ्लैट फ्लैंज, सॉरी राइस फेस, फ्लैट फेस, मेल फीमेल फेसिंग, टंग एंड ग्रू फेसिंग, आर्टीजरिंग टाइप जॉइंट, दे ऑल आर द फ्लैंजेस फेसिंग। सो आने वाली वीडियो में हम ये फेसिंग का यूज़ कहाँ पे करते हैं, उसके फेसिंग की हाइट कितनी होनी चाहिए, वेयर यू कैन यूज द रेस्ट फेस, वेयर यू कैन यूज द फ्लैट फेस, वेयर यू कैन यूज द रिंग टाइप जॉइंट, ये सारी वीडियोज आने वाले वीडियोज में हम बात करने वाले हैं। और गैस्केट में नॉन मेटलिक गैस्केट, मेटलिक गैस्केट, तो गैस्केट में फुल फेस गैस्केट, क्रैकिंग गैस्केट, स्पाइडर बॉन्ड गैस्केट, मेटलिक गैस्केट में ऑक्टागोनल एंड ओवल गैस्केट, मेटल गैस्केट। तो इसके बारे में भी हम आने वाली वीडियो में बात करेंगे कि वो गैस्केट कैसे बनने वाले और कौन से मेटल्स को गैस्केट में बनने का कहाँ पे यूज होता है, लाइक द बोल्ट्स एंड नट्स, स्पेसर एंड क्लैंक्स, फिगर एट, तो कहाँ पे यूज करते हैं, वॉल्स का पर्पज क्या है। मैंने बताया आपको वॉल्स आर यूज इन पाइपिंग फॉर द रेगुलेशन, आइसोलेशन, डायरेक्शन फ्लो ऑफ द फ्लू इन द पाइपिंग। सो कौन से टाइप के वॉल कहाँ कहाँ पे यूज किए जाते हैं और स्पेशल पार्ट्स देयर वी कैन नॉट मेक अकॉर्डिंग टू द पाइपिंग स्टैंडर्ड, सो दिस कॉल्ड एज गोइंग टू द स्पेशल पार्ट। सो वो कौन से स्पेशल पार्ट है, उनका कहाँ कहाँ पे यूज किया जाता है, लाइक स्ट्रेनर, स्टीम ट्रैपर, फ्लेम अरेस्टर, इन सारे चीज़ों के बारे में हम आने वाली वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और आने वाले वीडियो में हम इन सारी चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। तो आने वाले वीडियो के अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।